दिवाली पर दिल्ली वाले पटाखे चला पाएंगे या नहीं, इसका फैसला अब सुप्रीम कोर्ट जल्द सुनाएगा। दरअसल शुक्रवार को इस मामले में सुनवाई हुई और केंद्र की तरफ से पेश हुए वकील तुषार मेहता ने कुछ सुझाव दिए, जिनमें सबसे महत्वपूर्ण सुझाव था कि ग्रीन पटाखों का इस्तेमाल कुछ समय के लिए और कुछ त्योहारों पर, न सिर्फ दिवाली बल्कि उसके साथ साथ कुछ अन्य त्यौहार जैसे नववर्ष या फिर क्रिसमस के मौके पर भी छूट देकर लोगों को पटाखे चलाने की इजाज़त दी जा सकती है। अब इस पर सुप्रीम कोर्ट ने फैसला रिजर्व कर दिया है। देखना यह है कि ग्रीन पटाखों को लेकर केंद्र सरकार की तरफ से जो सुझाव दिए गए हैं उनके बाद क्या पटाखे चलाने की इजाज़त इस दीपावली पर दिल्ली और एनसीआर के लोगों को मिल पाएगी। वीडियो जर्नलिस्ट अजय कुमार के साथ मोहित बख्शी, न्यूज़ स्टेट। राजस्थान और मध्य प्रदेश में बच्चों की कफ सिरप के चलते हुई मौतों को लेकर सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दाखिल की गई थी, जिसको आज खारिज कर दिया गया है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बी आर गवई की अध्यक्षता में बैठक जो हुई थी, जिसमें ये दाखिल किया गया कि जिस तरीके से ये पूरा मामला सामने आया है उसको लेकर एक सीबीआई जांच हो और साथ में ड्रग्स को लेकर एक नेशन वाइड रिव्यू प्लान किया जाए, लेकिन बेंच ने इसको खारिज कर दिया गया है। सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया तुषार मेहता की तरफ से ये दलील दी गई थी कि जिस तरीके से तमिलनाडु और मध्य प्रदेश पहले से ही लगातार इसको लेकर काम कर रहे हैं, तो इसके लिए एक नेशन वाइड रिव्यू की जरूरत फिलहाल नहीं है, जिसके बाद बेंच ने इस पूरी याचिका को खारिज कर दिया। वीडियो जर्नलिस्ट विकास झा के साथ हरीश झा, न्यूज स्टेट, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान यानी एम्स दिल्ली के अंदर अब रोबोटिक सर्जरी के जरिए किडनी ट्रांसप्लांट की शुरुआत हो चुकी है। 5 सक्सेसफुल केस रहे हैं, 4 डिस्चार्ज हो चुके हैं। और कि अगर कीमत की बात करें तो जहां बाहर 20 से 25 लाख में होती है, वहीं लगभग 2000 के आसपास में ये सर्जरी परफॉर्म हो सकती है। अगर एम्स की बात करें तो प्रोफेसर साहब हमारे साथ बात करने के लिए। बंसल सर, अगर बात की जाए सर्जरी की तो क्या फ़र्क है लेप्रोस्कोपी में, उससे पहले ओपन में, और अब जो रोबोटिक्स की बात आ रही है, कैसे एक पैराडाइम शिफ्ट अब नज़र आएगा आने वाले वक्त में? जहाँ तक किडनी ट्रांसप्लांट का सवाल है, किडनी ट्रांसप्लांट हमेशा से ही ओपन तरीके से होता रहा है, जिसमें एक बहुत बड़ा सा इंसिजन लगाया जाता है एक पेशेंट के लिए, ताकि किडनी सेफली हम लगा सकें। ये ट्रेडिशनली यही रहा है। बट जब से लैप्रोस्कोपिक सर्जरी आई है और उसके बाद रोबोटिक सर्जरी आई है पिछले 20 साल से, बट 10 साल से ट्रांसप्लांट भी हो रहा है, तो उसका एडवांटेज ये है कि उसमें रोबोट में डिग्री ऑफ फ्रीडम, जो हमारी हाथ की काम करने की क्षमता होती है, वो ऑलमोस्ट जैसे हम ओपन सर्जरी में करते हैं वैसे ही होती है। ऑलमोस्ट 1-2 चीज़ों का फर्क होता है, तो उसकी वजह से जो वैस्कुलर एनास्मोसिस है वो बहुत आसान हो जाता है। पर इसके दूसरे एडवांटेजेस सर्जन के लिए और पेशेंट के लिए होते हैं। सर्जन के लिए ये है कि वो बिल्कुल आराम से बैठ के अपना, पेशेंट से थोड़ा दूर बैठ के अपना आराम से रोबोट के माध्यम से वो अपना उसको मैनिपुलेट करके सर्जरी कर रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी को आगे बढ़ाया जाएगा और कोशिश इस बात की भी रहेगी कि 10 गुना पेन में कमी आई है, जल्दी डिस्चार्ज हो रहे हैं। कीमत में 100 गुने के आसपास का अंतर है। अगर एम्स में या फिर किसी बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल में कराया जाए तो रोबोटिक सर्जरी के जरिए पेशेंट की रिकवरी बेहद बेहतर हुई है। कैमरा सहयोगी राकेश सिंह रावत के साथ राहुल डबास, दिल्ली। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में कोल्ड ड्रिप सिरप पीने से 22 बच्चों की मौत हो चुकी है। इस मामले में एसआईटी का गठन किया गया था। ज्ञात हो कि छिंदवाड़ा के परासिया में लगभग किडनी फेल होने से 22 बच्चों की मौत अब तक हो चुकी है और इस मामले में मुख्य आरोपी डॉक्टर प्रवीण सोनी को पुलिस ने हिरासत में लेकर के न्यायालय ने उसे जेल भेज दिया गया है, जहां से उसकी याचिका भी निरस्त हो गई। आरोपी पर अपनी कंपनी में नियमों को ताक पर रखकर जहरीला कफ सिरप बनाने का आरोप है। छिंदवाड़ा पुलिस ने अब न्यायालय से 10 दिन की रिमांड ले ली है। आगे भी पूछताछ में इस कंपनी ने कहां से किस किस प्रोडक्ट को लिया था, वो उसकी जानकारी अब पूरी तरह से पुलिस के हत्थे लगे रंगनाथन से की जाएगी। और वहीं अब आगे जो भी होगा इसके बाद न्यायालय में पेश कर उसे आगे की कार्रवाई के लिए प्रस्तुत किया जाएगा। न्यूज स्टेट, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड के लिए महेश चांडक, छिंदवाड़ा। मध्य प्रदेश में हाल ही में कई मासूम बच्चों की कफ सिरप पीने से मौत का मामला अभी ठंडा ही नहीं हुआ।
कि अशोकनगर जिले में एक एल्बेंडाजोल टैबलेट का मामला सामने आया, जहां कई मासूम जो बच्चों के लिए एल्बेंडाजोल जो टैबलेट है उसका वितरण कर दिया गया और आंगनबाड़ी और जो स्कूल है उनमें खिला दी गई। लेकिन अब इस टैबलेट की जो जांच रिपोर्ट आई है और यह जांच रिपोर्ट के उपरांत निश्चित किया गया है कि यह टैबलेट किसी भी बच्चे को ना दी जाए। तो इस प्रकार से एक बड़ा मामला सामने आया। जब इस मामले को लेकर के हम औषधि भंडार गृह जिला के यहाँ पर आए और यहाँ पर अधिकारियों से संबंधित जिम्मेदार अधिकारी हैं उनसे संपर्क करना चाहा तो उनके द्वारा कोई जवाब ना देते हुए यहाँ गेटों पर ताले डाल दिए गए कि और साफ तौर पर यह बचते हुए नजर आ रहे हैं इस पूरे मामले पर कि आखिर उनसे कोई भी अपनी बात रखने के लिए तैयार नहीं है और यहाँ पर ताले डाल दिए। तो देखा जा सकता है कि इस प्रकार से बिना जांच पड़ताल के जो है मासूम बच्चों के लिए टैबलेट खिला दी गई। लेकिन फिलहाल अशोकनगर जिले में अभी भी कोई ऐसा मामला सामने नहीं आया कि यह टैबलेट खिलाने के बाद किसी भी मासूम बच्चे को कोई नुकसान पहुंचा हो। लेकिन देखा जाए तो यह पूरा एक घटनाक्रम जो है सामने आया है, जहां पर यह जिम्मेदार अधिकारियों के द्वारा एल्बेंडाजोल जो टैबलेट है वह बच्चों को खिला दी गई। लेकिन यहाँ पर जिम्मेदार अधिकारी इस पूरे मामले पर कहीं ना कहीं बचते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन अब देखना है कि आखिरकार ऐसे जो जिनके द्वारा यह एल्बेंडाजोल जो टैबलेट जो बनवा कर जो वितरित करवाई गई है वह बिगड़ जांच पड़ताल के कैसे वितरित कर दी गई और अब यह आदेश जारी कर इसको वितरित ना करने का एक आदेश जारी किया गया है। दिनेश प्रजापति, न्यूज स्टेट, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़। यहाँ में एक ऐसा भयानक ब्लास्ट हुआ जिसमें एक ही परिवार के 4 लोग और 5 व्यक्तियों की मौत हो गई। ये घटना पहली घटना नहीं है जब इस तरह का ब्लास्ट हुआ है। थाना पूरा कलंदर क्षेत्र के पगला मारी गांव में अभी उपस्थित है। यहाँ पर लगभग 7:15 बजे एक विस्फोट के बाद एक मकान की छत गिरने की सूचना प्राप्त हुई थी। तत्काल मौके पर फर्स्ट रिस्पॉन्डर्स पहुँचे और तत्काल रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया गया। अब तक हम लोगों ने जो मकान जो गिरा था उसका मलबा पूरी तरीके से हटा लिया है और 5 लोगों की मौत होने की पुष्टि जिला अस्पताल में की गई है। इसके अलावा यहाँ पर साइट पर हम लोग जांच कर रहे हैं कि ये जो विस्फोट है या ये जो घटना है किस कारण से हुई। सवाल ये उठता है कि ये किस तरह का ब्लास्ट था, क्या गैस सिलेंडर ब्लास्ट था या पटाखा ब्लास्ट था। फिलहाल ये मामला जांच का है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि इससे पहले भी इसके घर में एक बार ब्लास्ट हो चुका है, हालांकि जांच का विषय है। केबी शुक्ला, न्यूज स्टेट, अयोध्या। कानपुर के मेस्टन रोड में हुए धमाके के बाद पुलिस की कार्रवाई का सिलसिला लगातार जारी है। पुलिस एक्शन में है, लगातार छापेमारी की जा रही है। बड़े पैमाने पर अवैध पटाखा बरामद किया गया है, तमाम गोदाम को सील किया गया है, लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा है। सीपी कानपुर का साफ तौर पर निर्देश है कि किसी भी क्षेत्र में अगर अवैध पटाखा बिकता हुआ पाया गया तो उस क्षेत्र के थानेदार की जिम्मेदारी तय की जाएगी। जिसके चलते पुलिस एक्टिव हो गई है और लगातार क्षेत्रों में सघन चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है। वहीं दूसरी तरफ इस घटना का सोशल मीडिया पर गलत तरीके से प्रयोग किया जा रहा है, भ्रामक प्रचार किया जा रहा है। इस घटना से जोड़ करके दावा किया जा रहा है कि इस घटना में आर्मी के लोग घायल हुए और आरएसएस के कई लोगों को इस मामले में गिरफ्तार किया गया है। इतना ही नहीं, खालिस्तान के एक संगठन ने इस घटना की जिम्मेदारी ली है, जबकि ये घटना कोई साजिश नहीं बल्कि पटाखों से हुआ एक धमाका था जिसके पीछे अवैध भंडारण की बात सामने आई है। पुलिस लगातार एक्शन में है, अवैध भंडारण करने वालों के ऊपर कार्रवाई की जा रही है। पुलिस के अधिकारियों का कहना यह है कि भ्रामक प्रचार करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। लोगों से भी अपील की जा रही है कि वह ऐसी किसी सूचना पर विश्वास न करें। जनता से तिवारी, न्यूज स्टेट कानपुर। उत्तराखंड की 4 धाम यात्रा इस समय अपने अंतिम पड़ाव पर है, जिसमें कि तीर्थ स्थलों के कपाट बंद होने का सिलसिला शुरू हो चुका है। सिखों के पवित्र स्थल माने जाने वाले हेमकुंड साहिब के कपाट शुक्रवार को पूरे विधि विधान के साथ बंद हुए। इस दौरान पंजाब से आए बैंड भी वहां देखे गए। साथ ही साथ इस पूरी प्रक्रिया में सुबह एक विशेष अरदास की गई और इस विशेष अरदास के बाद गुरु ग्रंथ साहिब को विशेष पालकी के द्वारा वहां से गोविंद घाट लाया गया। आपको बता दें कि मई में शुरू हुई हेमकुंड साहिब की यात्रा में अब तक 2,70,000 के आसपास यात्रियों ने वहां दर्शन किए।
इसके अलावा यह यात्रा पूरी 139 दिन चली और अब अगले मई और जून में इस यात्रा का दोबारा से शुभारंभ होगा। तो कह सकते हैं कि चारधाम यात्रा के अंतिम पड़ाव में जो मंदिरों के और तीर्थ स्थलों के कपाट हैं वो बंद होने का सिलसिला शुरू हो चुका है। तो यहाँ पर केदारनाथ के कपाट भैया दूज वाले दिन बंद होंगे, साथ ही साथ जो दूसरे बद्रीनाथ हैं, गंगोत्री, यमुनोत्री के कपाट भी अगले माह बंद किए जाएंगे, जिसके साथ ही शीतकालीन जो चारधाम यात्रा है उसकी शुरुआत एक तरह से होगी, जिसका कि सरकार लगातार दावा कर रही है कि इस बार शीतकालीन यात्रा के लिए भी विशेष तैयारियां की जाएंगी। न्यूज स्टेट के लिए महावीर नेगी। देश के प्रमुख उद्योगपति मुकेश अंबानी आज बद्रीनाथ धाम पहुँचे। बद्रीनाथ धाम पहुंचकर आज उन्होंने श्री हरिनारायण के दर्शन किए। वहीं मंदिर के पंडा पुरोहितों ने उनका फूल मालाओं के साथ वहां पर स्वागत किया और गर्भगृह में पूजा अर्चना की। गर्भगृह में पूजा करते हुए जो गुरुकुल के छात्र हैं उन्होंने उनका सहयोग कर मंत्रोच्चारण किया और जिसके बाद जो मुकेश अंबानी है वहां से दर्शन होने के बाद रवाना हुई। लेकिन मुकेश अंबानी की आस्था बद्रीनाथ और केदारनाथ धाम में रहती है। वो हर साल बद्रीनाथ केदारनाथ धाम आते हैं और वहां श्री हरिनारायण के दर्शन कर अपने परिवार और देश के लिए खुशहाली की कामना करते हैं। जगमोहन सिंह चौहान, न्यूज स्टेट। बहराइच के कैसरगंज के मझारा तौकली इलाके में लगातार जंगली जानवरों का आतंक जारी है। बीते एक महीने में 4 मासूमों समेत 6 लोगों को भेड़ियों ने अपना निवाला बनाया है। एक बुजुर्ग दंपत्ति और 4 मासूम मौत का शिकार हुए हैं। अब ताज़ा मामला एक बार फिर सामने आया है, जहां पर उसी इलाके में 2 अलग अलग जगहों पर भेड़िए ने 2 महिलाओं को अपना शिकार बनाया है। एक महिला को छोटी चोटें आई हैं, लेकिन एक महिला गंभीर रूप से घायल हुई है, जिसका इलाज बहराइच के मेडिकल कॉलेज में जारी है। ये महिला भिरकुपुरवा की रहने वाली है, जिस पर बीती रात भेड़िए ने हमला कर दिया। चीख पुकार सुनने के बाद आसपास के ग्रामीण मौके पर पहुंचे और जब भेड़िए को दौड़ाया तब भेड़िया उस महिला को छोड़कर भाग गया, जिसके बाद उस महिला की जान बच गई। महिला को एम्बुलेंस के जरिए बहराइच मेडिकल कॉलेज में लाया गया, जहां पर उसका इलाज अभी भी चल रहा है और महिला वहीं पर भर्ती है। लगातार वन विभाग की टीमें इलाकों में गश्त कर रही हैं। प्रशासन की तमाम टीमें लोगों को जागरूक कर रही हैं, लेकिन फिलहाल जो आउटपुट है वो 0 नज़र आ रहा है। हर तरीके की कवायद फेल नज़र आ रही है। अब देखना ये होगा कि कैसरगंज के मझारा तौकली इलाके के ग्रामीण कब जंगली जानवरों की दहशत से निजात पा पाते हैं और कब इस तरीके के हमलों से इन ग्रामवासियों को राहत मिलेगी। वीडियो जर्नलिस्ट सिद्धांत साहू के साथ अक्षय कुमार शर्मा, न्यूज स्टेट, उत्तर प्रदेश। हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था सिर्फ जीएसटी, इंपोर्ट एक्सपोर्ट या एफडीआई से नहीं चलती, बल्कि इलेक्शन से भी चलती है। इसे कहा जाता है चुनाव की अर्थव्यवस्था, इलेक्शन इकोनॉमी, जिसमें पूरा पहिया घूमता है, लाखों करोड़ खर्च होता है विधानसभा चुनाव में। और जब बिहार के समर की बात हो तो संग्राम भी भीषण है और तैयारियां भी पूरी हैं। यहाँ हम सदर बाजार में मौजूद है दिल्ली में, और यहाँ पर तैयारियां नजर आएंगी। एक टोपी नेताजी की पहनने वाली, जिसे गांधी या नेहरू टोपी कहते थे, और एक कार्यकर्ताओं को पहनाने वाली, यानी पहनने वाले से लेकर पहनाने वाली टोपी, झंडे, बिल्ले, ये सारी तैयारियां है। राष्ट्रीय जनता दल से लेकर के, जनता दल यूनाइटेड से लेकर के, लोजपा से लेकर के, और तमाम पार्टियां, हम और उनके सारे झंडे, क्योंकि यहाँ पे आपको लालटेन भी नज़र आ जाएगा और लालटेन के साथ जो अलग अलग चुनाव चिन्ह हैं वो भी नज़र आ जाएंगे। टोपी है, बिल्ले हैं, तैयारियां हैं। तैयारी इस लिहाज से है कि बिहार में चुनाव है, चुनाव में खर्चा है, और खर्चे के साथ फिर प्रचार की बात आती है। और प्रचार भले ही ये दौर सोशल मीडिया का हो, लेकिन जब नेताजी भाषण देंगे तो नेताजी के भाषण में बिल्ले लगाए हुए कार्यकर्ता तो नजर आने चाहिए। पॉलिटिकल रैलियों में, चाहे वो सीपीआई सीपीएम हो, कांग्रेस बीजेपी हो, या फिर लोजपा से लेकर के राजग हो, जेडीयू हो, वो तमाम जो पार्टियां हैं उनका प्रचार सामग्री, खासतौर पर अगर राष्ट्रीय दल कांग्रेस और बीजेपी को छोड़ दे तो यही तैयार होती है। क्या सिर्फ टोपी बिल्ले लेकर ही ये लोग
चले जाएंगे, या वाकई ही जिसका बिल्ला है वो दिल में भी होगा, जिसकी टोपी है उसका बटन भी दबेगा। क्योंकि चुनावी समर में इलेक्शन इकोनॉमी का पहिया, चुनावी अर्थव्यवस्था का पहिया बहुत तेजी से घूम रहा है, पटना से लेकर राजधानी दिल्ली के सदर की होलसेल मार्केट तक। बिहार विधानसभा की चुनाव होनी है। बिहार में पूरी तरीके से जो है आचार संहिता लागू है। आपको बता दें कि नामांकन की जो प्रक्रिया है वो 17 तारीख तक है। आपको बता दें कि जिस तरह से जो है सेकेंड सैटरडे के लेकर के जो है 2 दिन छुट्टियां हो गई है, उसको लेकर के लगातार जो है अब दिन पर दिन प्रतिनिधियों का जो है डेट कमते जा रहा है, इसलिए कि 2 दिन सैटरडे और संडे बीच में आ जा रहा है। लेकिन जो है 17 तारीख को आपको जो है नामांकन करनी होगी, 18 तारीख को आपके नामांकन की जो है जांच होगी और 18 से 20 तारीख तक आप नामांकन वापस ले सकते हैं। बिहार के 18 जिलों में जो है पहला फेज का चुनाव होगा, उसमें 121 सीटें पर जो है चुनाव होनी है। उसको लेकर के सभी पार्टी अपनी अपनी तैयारियों में जुट गए हैं। अब देखना होगा कि जो है जिस तरह से 6 नवंबर को जो है वोटिंग होनी है, तो 6 नवंबर को कितने लोग जो है मतदान करने केंद्र पर जाते हैं, यानी वोट देने के लिए जो है बूथ पर जाते हैं। इसको लेकर के जो है सभी पार्टी अपनी अपनी तैयारियों में लगे हुए हैं और लगातार पार्टियों की ओर से जो कहा जा रहा है कि बूथ स्तर तक जो है हम लोग जाएंगे और अपनी अपनी प्रत्याशियों के जिताने में अहम भूमिका रहेगा। इसको देखते हुए सभी पार्टी अपनी अपनी कैंडिडेटों को जो है साथ में बूथ स्तर तक मजबूत करने के लिए जा रहे हैं। वीडियो जर्नलिस्ट सत्येंद्र कुमार के साथ यूपी यूके से ब्रजेश कुमार। बिहार चुनाव में सीट शेयरिंग को लेकर खींचातान जो है वो अभी भी देखने को मिल रही है। एक तरफ जहां पर एनडीए में सीट शेयरिंग को लेकर पेच फंसा हुआ है, चिराग पासवान ने अब तक सीट शेयरिंग पर हामी नहीं बढ़ी है, तो वहीं दूसरी तरफ तेजस्वी यादव भी लगातार बैठकों का दौर जो है वो कर रहे हैं। चिराग पासवान की मुलाकात आज करीब 2 बार केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय से हुई। मैं जानता हूं कि आप सब सिर्फ घोषणा का इंतजार कर रहे हैं, वो भी जल्द हो जाएगी, पर इतना मैं जरूर कहूंगा कि बातचीत बहुत अच्छे से, बहुत बढ़िया से, कल जैसा आदरणीय नित्यानंद जी ने कहा सकारात्मक, बहुत ही सकारात्मक रूप से बातचीत हुई है, हो रही है और अभी अंतिम दौर में अब ये बातचीत पहुंच चुकी है। मुझे लगता है जिस घोषणा का इंतज़ार आप सब कर रहे हैं कि कौन कहाँ कितनी, हम लोग हर एक माइन्यूट जितने भी डिटेलिंग्स हैं हर चीज़ को हम लोग पहले ही डिस्कस कर लेना चाहते हैं, ताकि बाद में गठबंधन के भीतर किसी भी चीज़ को लेकर, सीटों को लेकर, प्रत्याशियों को लेकर, कहाँ पे कौन कैसे प्रचार करेगा, कैसे, हर चीज़ को विस्तार से हम लोग चर्चा करना चाहते हैं, जो कि बहुत अच्छे से हुई है, हो रही है। ये माना जा रहा है कि संभवतः कल तक बड़ा फैसला जो है वो लिया जा सकता है, चाहे वो एनडीए गठबंधन को लेकर हो या फिर महागठबंधन। वीडियो जर्नलिस्ट सत्येंद्र कुमार के साथ उत्कर्ष, न्यूज़ स्टेट। बिहार में चुनाव है, आचार संहिता लागू है, लेकिन इसी बीच पूर्णिया से निर्दलीय सांसद पप्पू यादव ने जो है गरीबों को मदद करने पहुंचे। आपको बता दें कि जिस तरह से बाढ़ पीड़ित को और जो कटाव नदी किनारे गांव था उसको पप्पू यादव ने जो है पैसा देते हुए सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल हुआ। वीडियो वायरल होते ही पप्पू यादव पर जो है एक्शन हो गई आचार संहिता का उल्लंघन करने का। उन्होंने कहा कि अगर मेरे खिलाफ मुकदमा होती है तो ऐसे मुकदमा होते रहे, क्योंकि हम गरीब को कैसे छोड़ सकते हैं, गरीब को बीच जाते हैं और गरीबों को मदद करते हैं। जिस तरह से पप्पू यादव ने कहा कि अगर मेरे लिए ये अपराध है तो मैं अपराधी हूँ, क्योंकि गरीब को बीच में जाता हूँ और सबको मदद करता हूँ। क्या जिस तरह से जो है बिहार में आचार संहिता है तो आचार संहिता में गरीब को मरते छोड़ दें, ऐसे हमसे बर्दाश्त नहीं होगा। जो करना है सो करिए। और पप्पू यादव पर मुकदमा भी दर्ज कर दी गई है। अब देखना होगा कि आगे की कार्रवाई क्या होती है। वीडियो जर्नलिस्ट सत्येंद्र कुमार के साथ न्यूज स्टेट यूपी यूके से ब्रजेश कुमार। बिहार चुनाव में सीटों को लेकर खींचातान जो है वो अभी भी जारी है। जनसुराज पार्टी के अलावा अब तक किसी गठबंधन ने उम्मीदवारों का ऐलान नहीं किया है और ऐसे में जो पवन सिंह की पत्नी है ज्योति सिंह, वो आज खुद जनसुराज के जो सूत्रधार हैं यानी कि प्रशांत किशोर, उनसे मिलने के लिए पहुंचती हैं। अपनी बातों को लेकर खुद ज्योति सिंह जो है वो प्रशांत किशोर से मुलाकात करती हैं और ये मुलाकात एक राजनीतिक तौर पर ये मुलाकात माना जा रहा है। बिहार के एक शहरी के तौर पर, एक महिला के तौर पर यहाँ आई हैं। हम लोग उदय सिंह जी जो पार्टी के प्रेसिडेंट हैं, किशोर कुमार मुन्ना जी और सुधीर शर्मा जी, मैं 4 लोग हम लोग इनकी बातों को हम लोगों ने सुना है। सबसे पहले तो इन्होंने चुनाव लड़ने की कोई बात नहीं करी है।
चुनाव लड़ना, टिकट पाना, मुझे ऐसा जो बातचीत से लगा ये उनका उद्देश्य नहीं है और उसको लेकर कोई बातचीत नहीं हो रही है। ये बातचीत इन्होंने बस इतनी रखी है कि इनके साथ, इनके शब्दों में, क्योंकि मैं तो जानता नहीं हूँ, हम लोग कोई कोर्ट न्यायालय तो है नहीं, लेकिन इनको जो लग रहा है कि इनके साथ बहुत बड़ा अन्याय हो रहा है, उसमें ये चाहती हैं कि इनके साथ जो हुआ वो कम से कम बिहार की दूसरी महिलाओं के साथ न हो, आपके बेटी बहन के साथ न हो। ये चाहती हैं कि जनसुराज से इनको मदद मिले, जनसुराज इनके साथ खड़ा हो। वीडियो जर्नलिस्ट सत्येंद्र कुमार के साथ उत्कर्ष, न्यूज स्टेट, यूपी यूके। दिल्ली के नजफगढ़ इलाके में दिल्ली पुलिस और दिल्ली ट्रैफिक पुलिस की एक स्पेशल ड्राइव चलाई गई है। आपको बताएं, इस ड्राइव के तहत करीब 2000 से ज़्यादा मोटरसाइकिल, जिसमें ज़्यादातर बुलेट मोटरसाइकिल शामिल हैं, उनको जब्त किया गया है। सभी को थाने में रखा गया है। आपको बताएं कि संख्या इतनी ज़्यादा है कि थाने में कदम रखने की भी जगह जो है वो नहीं है। सघन अभियान चलाया गया। जब मैं करीब 10 साल से इनके खिलाफ अभियान चलवा रहा, जब ट्रैफिक में था तब ट्रैफिक में चलाया गया था, जब नरेला सचिव था वहाँ भी चलाया गया था इनके खिलाफ। जब मैं एसीपी ट्रैफिक नई दिल्ली था उस समय भी ये बुलेट रेसिंग बाइक में भी जो 70-80 लाख वाली आती है उसमें ये स्टॉक साइलेंसर लगवाते हैं 12 लाख का, और जो फरारी लुम्बर्गिनी टाइप 12-12 करोड़ की गाड़ियाँ आती हैं उसमें 25 लाख रुपए का मॉडिफाइड साइलेंसर लगाते हैं, भड़बड़ करते हैं। तो इनके खिलाफ भी अभियान चलाया था। इसमें पुलिस अधिकारियों के खिलाफ भी कार्रवाई हुई, गवर्नमेंट अफसरों के खिलाफ भी कार्रवाई हुई, इवन ब्रिगेडियर रैंक के अफसरों के खिलाफ भी कार्रवाई हुई। डॉक्टर भी थे, इंजीनियर भी थे, पॉलिटिशियन भी थे और आवारागर्द लड़के इनके खिलाफ कार्रवाई, सघन कार्रवाई हुई। आपको बता दें, इन मोटरसाइकिलों पर जो है वो चालान भी किया गया है और इसमें अलग अलग साइलेंसर लगा करके और बुलेट खासकर ज़्यादातर बुलेट की बात करें तो उसमें अलग अलग डिवाइस लगा करके और बहुत ही ज़्यादा आवाज़ निकालने को लेकर चालान किया गया है। आपको बता दें कि इसमें कुछ ऐसे डिवाइस लगाए गए थे जिससे बम जैसा आवाज़ जो है वो बुलेट से लोग चलाते वक्त निकालते थे, जिससे खासकर नॉइज़ पोल्यूशन जो है वो फैलता था और इलाके में रह रहे लोगों को भी खासा परेशानी का सामना जो है वो करना पड़ता था। हालांकि आपको बता दें कि दिल्ली पुलिस इस पूरे मामले को लेकर बहुत ही सख्त कदम उठा रही है और ये ड्राइव लगातार अभी जारी है। वीडियो जर्नलिस्ट विकास राय के साथ विशाल पांडे, न्यूज़ स्टेट, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड। स्वदेशी को बढ़ावा देने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा नोएडा के शिल्प हाट में एक मेले का आयोजन किया गया है। इस मेले में तमाम स्वदेशी प्रोडक्ट हैं, उत्तर प्रदेश या देश के अलग अलग इलाकों में बनने वाले जितने प्रोडक्ट हैं उनको यहाँ पर लगाया गया है। चाहे कपड़े की बात करें, लाइटिंग की बात करें, अलग अलग तरीके के तमाम प्रोडक्ट को यहाँ पर लगाने के पीछे सरकार की मंशा ये है कि जो देश में बनने वाले उत्पाद हैं उनकी ज़्यादा से ज़्यादा बिक्री हो और देश में रहने वाले लोग विदेशी सामान ना खरीद कर देश का जो सामान है उसको खरीदा जाए। अलग अलग डिज़ाइन के यहाँ पर आपको तमाम जो स्टॉल हैं उनमें कपड़े से रिलेटेड या घर सजाने से रिलेटेड तमाम जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर आपको दिखाई देंगी। चाहे ज्वेलरी की बात करें, जो आर्टिफिशियल ज्वेलरी है, उसके अलावा तमाम अलग अलग जो प्रोडक्ट हैं वो यहाँ पर लगाए गए हैं और इस तरीके के मेले के आयोजन से कारोबार को बढ़ाना कहीं ना कहीं माना जा रहा है। आप कहाँ से आए हैं आप? इस नोएडा से ही आए हैं। क्या चीज़ें बनाते हैं? ये होममेड कैंडल्स बनाते हैं हम लोग जो मेले का आयोजन किया गया, बेनिफिट होता है इस तरीके से? हाँ, होता है बेनिफिट। पहले भी लगाया आप? नहीं, मेरा फर्स्ट टाइम है ये। हाँ, सारी होममेड है, मेरी प्योर है, सोया वैक्स है, मेरी अपनी खुद की बनाई हुई है, ये मेरी अपनी। दिवाली के मौके पर दिए या अलग अलग तरीके के जो डिज़ाइन हैं वो इनकी तरफ से बनाए गए हैं और पहली बार यहाँ स्टॉल लगाया गया है। इस तरीके के मेले से जो बेनिफिट है वो ज़रूर मिलता है, इस तरीके का इनका कहना है। और जो भी खरीदार हैं वो भी यहाँ लगातार पहुँच रहे हैं। आपको देखेंगे अलग अलग तरीके से जो सामान है क्रोकरी का वो भी आपको दिखाई देगा। कैंडल्स हैं, प्लेट्स हैं, प्लेटर्स हैं, बंधनवार हैं और गोले हैं, नारियल, शुभ लाभ हैं, काफ़ी वैरायटी है। इसी तरीके से तमाम जो दुकानें हैं वो फिलहाल लगाई गई हैं और 9 तारीख से इस मेले की जो शुरुआत है वो कर दी गई है। अब 18 तारीख तक जो मेले का आयोजन है वो चलता रहेगा। वीडियो जर्नलिस्ट सुधीर शर्मा के साथ में चौधरी, न्यूज़ स्टेट, नोएडा। जहाँ भक्ति है हर शब्द में, कथाओं में छुपे हैं दिव्य रहस्य और ज्योतिष देता है
जीवन को दिशा। धर्म से जुड़ी हर बातों को जानने के लिए हमारे चैनल स्तुति को सब्सक्राइब करें। चैनल पर जाने के लिए इस लिंक पर क्लिक करें।